नमस्कार, आप देख रहे हैं पंचायती राज न्यूज और मैं हूं आपके साथ छवि। तिरोड़ी नगर के प्रसिद्ध पिपलेश्वर दक्षिण मुखी हनुमान मंदिर में परंपरा का निर्वहन करते हुए श्री हनुमान जन्मोत्सव सादगीपूर्ण वातावरण में मनाया गया। श्री हनुमान जन्मोत्सव के अवसर पर पिपलेश्वर दक्षिण मुखी हनुमान मंदिर तिरोड़ी में मंदिर समिति और नगर वासियों द्वारा कोविड-19 के नियमों के तहत कम लोगों की उपस्थिति में मंदिर के पुजारी श्री पांडे जी द्वारा आरती, सुंदरकांड, हनुमान चालीसा यज्ञ अनुष्ठान कराया गया, जिसमें समस्त विश्व में कोरोना महामारी से सभी की सुरक्षा करने के लिए राम भक्त हनुमान से कामना की गई और शाम 7 बजे महाआरती संपन्न हुई। उपरोक्त कार्यक्रम में मास्क, सैनिटाइजर और सामाजिक दूरी का ध्यान रखते हुए कार्यक्रम संपन्न कराया गया।